वेलकम टू माय चैनल एजुकेशन। सो कैसे हो गाइस? एंड सॉरी मैं बहुत दिन से वीडियोस नहीं बना पा रही थी, बट अब से मैं कंटिन्यू बनाने की कोशिश करूँगी। एंड आज मैं लेकर के आई हूँ एक चैलेंज जिसके लिए मुझे रिक्वेस्ट आई थी। ब्लाइंड फोल्ड करके मुझे स्निचिंग चैलेंज करना है, तो ट्राई करती हूँ कि मैं ब्लाइंड फोल्ड हो करके ये कर पाती हूँ कि नहीं। तो चलिए गाइस, बातों में टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और इस चैलेंज को मैं स्टार्ट करती हूँ। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले जो है इस दुपट्टे से अपने फेस को कवर करूँगी। कर लिया है मैंने। और अब जो है मैं ये कॉटन की हैंकी है, जेंट्स कॉटन, और इससे मैं ट्राई करती हूँ। मुझे तो कुछ दिख भी नहीं रहा है, पता नहीं कहाँ जा रहा है। मुझे तो सिर्फ छोटी छोटी चीखें ही आ रही है, मुझे बड़ी नहीं आ रही है। मैं ट्राई करती हूँ फिर से। अब मैं इस साइड ट्राई करती हूँ, पता नहीं। पता नहीं क्यों नहीं आ रहा है। लास्ट टाइम तो पेपर बॉल से आया था, बट इससे नहीं आ रहा मुझे। देख गाइस, मैंने हैंकी से भी ट्राई करके देख लिया, मुझे जो है ठीक नहीं आए। तो एंड आई होप गाइस कि जो मैंने ट्राई किया है आपको पसंद आया होगा, क्योंकि मैंने पूरी कोशिश की थी बट फिर भी मुझे नहीं आया। एंड ओके गाइस, इसके अलावा अगर आपको कोई रिक्वेस्ट होगी तो प्लीज़ मुझे वो भी ज़रूर बताइएगा, मैं एक एक करके रिक्वेस्ट को पूरी करने की कोशिश करूँगी। तो चलिए गाइस, बाय बाय, फिर मिलती हूँ मैं एक नया वीडियो और एक नए चैनल के साथ।